सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को 30+ यूजफुल साउंड इफेक्ट्स प्रोवाइड करने वाला हूं। इसे यूज करके आप अपने यूट्यूब चैनल को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो एंड ये सारे साउंड इफेक्ट्स कॉपीराइट फ्री हैं। इस वीडियो में इस प्रकार के कुछ साउंड इफेक्ट्स आपको मिलने वाले हैं और इन सभी साउंड इफेक्ट्स का डाउनलोड लिंक भी मैं आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूँ। मैं नहीं मानता। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डाउनलोड लिंक नहीं मिलने वाली है। कहाँ पे डाउनलोड लिंक दिया है ये मैं आपको सारे साउंड इफेक्ट्स प्ले होने के बाद बताऊंगा। सो वीडियो के एंड पार्ट को बिल्कुल भी मिस मत करना। एंड हर साउंड इफेक्ट्स को प्ले होने के बाद स्क्रीन पे उसका नेम शो होगा। आपको जो साउंड इफेक्ट चाहिए उसका नेम आपको नोट कर लेना है, जिससे डाउनलोड करते वक्त उन साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करने में आपको आसान होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हाँ गाइस, अभी हम लोगों ने अपने सारे साउंड इफेक्ट्स जो है प्ले कर लिए हैं। अपना फेवरेट साउंड इफेक्ट्स कमेंट करके जरूर बताना। तो अब बात करते हैं कि ना आप साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कैसे कर पाओगे। तो कुछ नहीं करना, आपको सिंपली इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में चले जाना है। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओगे तो उधर पे एक लिंक आपको पिन मिलेगी। उस लिंक पे आपको जैसे क्लिक करोगे आप अपनी गूगल ड्राइव में पहुंच जाओगे और उधर आपको जो इन 30 साउंड इफेक्ट्स की जो फाइल देखने को मिल जाएगी। मैंने आपसे वीडियो की स्टार्टिंग में बोला था जो आपको साउंड इफेक्ट अच्छा लगे उसका नाम आप नोट कर लीजिएगा। उधर आपको वो फाइल देखने को मिल जाएगी। उधर सिंपली से आप अपने पीसी या फिर मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करना नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइस। बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।